सर्दियां आ गई हैं और साथ में आ गया हमारे घर पे एक नया वाटर हीटर फ्रॉम द ब्रांड GM। तो चलिए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं, देखते हैं अंदर से क्या क्या निकलता है, कैसा निकलता है, परफॉर्मेंस क्या है ये भी देखते हैं। दिस इज वॉल माउंटिंग प्लेट, फिर ये 2 पाइप्स, और फिर ये प्रेम पत्र यानी यूजर मैनुअल एंड वारंटी कार्ड, और फिर ये कुछ नग मोती, और फिर एक ये पाइप। एंड नाउ कम्स द मेन प्रोडक्ट, गीजर। अब इलेक्ट्रिशियन ने इसकी अच्छे से फिटिंग करके इसे वॉल माउंट कर दिया है। 5 स्टार रेटिंग है, सो यू डोंट हैव टू वरी अबाउट इलेक्ट्रिसिटी बिल। पहले हम बजाज गीजर यूज कर रहे थे एंड दैट वाज आल्सो वर्किंग वेरी वेल, बट GM गीजर इसलिए चूज किया बिकॉज ऑफ इट्स लुक्स एंड इट्स सर्कुलर डिजाइन, और परफॉर्मेंस वाइज भी बहुत अच्छा है। ऑन करने के कुछ ही मिनट्स में पानी बहुत जल्दी और बहुत अच्छे से गर्म हुआ। इस गीजर का बेस्ट प्राइस वाला लिंक डिस्क्रिप्शन में है, सो डू चेक द डिस्क्रिप्शन।